देखो ये क्या है, अपने यहाँ सोलर पैनल लगा हुआ है। अब उसको क्या कर रहे हैं अपन, उसको वाईफाई से कनेक्ट कर रहे हैं इस इन्वर्टर को। तो इससे क्या होगा, उसका ऐप डाउनलोड कर लेंगे, फिर जो भी ये पावर कितना जनरेट करता है, क्या प्रॉब्लम है, सब कुछ इस पर बता देगा। कौन से महीने कितनी जनरेट की, सब पूरी डिटेल मोबाइल पे आ जाएगी। तो ये वाईफाई पे एंटीना है। तो अभी इसको क्या करें, अपन वाईफाई से कनेक्ट कर रहे हैं। ये इसका मॉडल है। अभी इसको अपन क्या कर रहे हैं, वाईफाई से कनेक्ट कर रहे हैं। सबसे पहले उसकी पावर की सप्लाई जोड़ रहे हैं, फिर उसको अपन इसमें जोड़ देते हैं। ठीक है, अभी इसमें क्या करेंगे अपन, उसका यहाँ से अभी इसको क्या करेंगे, यहाँ से ऑन करेंगे इन्वर्टर को। ये इसको अपन ऐप के थ्रू उसको कनेक्ट करेंगे। अभी इसने ये लाइट जनरेट की है 1.06। अब इसको करते हैं अपन बंद। अभी इसको अपने वाईफाई से कनेक्ट कर दिया। अभी इसकी जो भी है, दिन में कितनी जनरेट करता है, कब पावर जाता है, जैसे कोई मिस्टेक हो गया तो अपना ऐप के थ्रू मोबाइल में देख सकते हैं अपन। जो ये सोलर पैनल लगा हुआ है ना, ये ऑनलाइन सोलर है। जब पावर आएगा जब ही ये काम करेगा, पावर जाने के बाद काम नहीं करेगा ये।